किसी वालों के पास आया और सादिक भाई से मैंने फ़ोन पे पहले रब्ता कर लिया था, भाई को चेक करवाना था। फैसलाबाद जब वापसी पे रास्ते में ना एक दो बार प्रॉब्लम की है बाइक ने। इसका व्हील जो है ना, फ्रंट वाला व्हील वो थोड़ा हार्डली हो गया था और चैन भी जो है ना वो बार बार लूज कर रहा था। तो आज मैंने टाइम लिया, तकरीबन टाइम अभी 1 बज गया, ड्यूटी से इतनी टाइम निकाल के आया हूँ। तो सादिक भाई को चेक करवाते हैं। तो उन्होंने तो अपना जो है ना काम कर दिया है। मेरा ख्याल है कि वो उन्होंने ग्राइंडर लगाया है, डिस्क ब्रेक को खोल के थोड़ा सा रिपेयर किया है। तो कह रहे हैं कि अभी इंशाल्लाह ताला वो प्रॉब्लम नहीं आएगी, क्योंकि आवाज़ करता था ना, फ्रंट व्हील जो है ना चिक चिक की आवाज़ करता था, जैसे कि बाइक दलवाई हो तो होता है ऐसा। इसका चैन वगैरह को रिपेयरिंग करवा रहे हैं। ये अपने साधन भाई हैं। उसका जो है हवा मारूंगी। तो यही मसला है प्यारे दोस्तों के, काम अच्छा होना चाहिए। पैसों की खैर है, कोई बात नहीं, 2 पैसे 4 पैसे ज़्यादा भी हो जाएं, लेकिन अच्छी बाइक का अच्छे मैकेनिक से काम करवाना चाहिए। यहाँ पे ये है कि ये देखें कि इन्होंने ना अपना ग्राइंडर बुश के साथ सारा इसको पहले साफ़ किया, क्योंकि जाम हो रही थी, इसकी वजह से ही हो रही थी, बीच में कट लग गया हुआ था इसके ना। तो उसके बाद पूरा खोल के ये भी जो है ना इसके ब्रेक शू वगैरह भी रिपेयर किए हैं सारे। और अभी इसका चेन का मसला है, चेन जो है ना रास्ते में लूज होता था, 2-3 बार मैंने उनको बताया कि इसका चेन का भी मसला है। तो अब इंशाल्लाह उम्मीद है कि क्लियर हो जाएगा, चेन लूज नहीं करेगा। भाई आपका नाम क्या है यार? उस्मान। कितना टाइम हो गया है इधर? दूसरा साल है, काफ़ी काम सीख गए हो। अभी अजीम भाई के साथ इंशाल्लाह प्रोग्राम बनता है मुल्तान जाने का, और देखते हैं कि इस संडे पे या नेक्स्ट संडे में थोड़ी सर्दी भी कम हो जाए। तो मेरा ख्याल है कि अभी जाना मुनासिब ही हो, क्योंकि रात को धूप वगैरह बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से फिर जो है ना ड्राइविंग करना जो है ना मुश्किल हो जाता है। पेंट कीजिएगा। ना कोई भी नहीं था, प्लेट में हल्की सी लाइनें वगैरह पड़ गई। बस यही वजह थी, और यानी कि टेंशन वाली बात नहीं है। नहीं नहीं तो बारिश वगैरह भी हुई है शायद। हाँ जी। सफाई हुई है और कुछ नहीं होता। सफाई का मसला सारा ठीक है। मेहरबानी। एकदम ये नहीं, ये छोटे मोटे काम से कोई मेजर काम नहीं करते। ठीक है।
मेरे सादिक भाई के कहने के मुताबिक अभी बिल्कुल क्लियर हो गई जी अपनी बाइक, अभी लेके जा सकते हैं।